पहले तो चुप से रहेंगे, फिर धीमे से बोलेंगे। कांधे पे सर रख उनके बहाने से रो लेंगे। वो थोड़ा थोड़ा लड़ते रहेंगे, पर बिछड़ने का डर भी रहेगा। ओठों से शिकवे किए जो सब आंसुओं से धो लेंगे। जहाँ पहली बार गले मिले उस जगह पे मिलते हैं, शायद फिर से दिल मिल जाए।